सिर्फ 1 चम्मच इसे पी लीजिए और आपकी खाँसी जड़ से खत्म हो जाएगी। चाहे आपको किसी भी तरीके की खाँसी है, ड्राई खाँसी है, कफ़ वाली खाँसी है या फिर आपके गले में खाँसते-खाँसते बहुत ज़्यादा दर्द है, उसकी वजह से आपके फेफड़ों में भी प्रॉब्लम होने लगी है, तो आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। सिर्फ 1 चम्मच से आपकी पुरानी से पुरानी खाँसी जड़ से खत्म हो जाएगी। इसके लिए आपको लेना है नींबू। तो आप सोच रहे होंगे नींबू की तासीर तो ठंडी होती है और ये खट्टा भी होता है, तो कैसे फ़ायदा करेगा? तो जी हाँ, बिल्कुल इसी से आपकी खाँसी जड़ से खत्म हो जाएगी। कैसे? वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है अगर आप खाँसी से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। मीन्स आपके चेस्ट में बलगम जम गया, मीन्स जो कफ है वो जम चुका है। जब भी आप स्टेथोस्कोप लगाते हैं तो खड़-खड़ की आवाज़ आ रही है, बहुत ज़्यादा परेशान है, तो ये रेमेडी आपको 100% रिज़ल्ट देने वाली है और आपकी पुरानी से पुरानी खाँसी को जड़ से ख़त्म करने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको लेने हैं नींबू। तो यहाँ पर नींबू को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद इनको बीच में से आधा कट कर लेना है और जो इसके सीड्स हैं उसको हमें निकाल देना है। आज की रेमेडी इतनी ज़्यादा यूज़फुल और पावरफुल होने वाली है, मीन्स आपकी सालों पुरानी खाँसी को जड़ से ख़त्म कर देगी। अगर एक बार किसी को इस तरीके की खाँसी हो जाती है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। खाँसते-खाँसते गले में दर्द, पेट में दर्द, मीन्स आपके फेफड़ों में दिक्कत होने लगती है, तो और साथ ही चेस्ट में कफ बन जाता है जो कि आपको बहुत ज़्यादा परेशान करता है। अगर आपको भी इस तरीके की खाँसी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है और काफ़ी कुछ ट्राई कर चुके हैं, दवाइयाँ ले चुके हैं पर आपको रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है, तो एक बार ये वाली रेमेडी ज़रूर से फ़ॉलो कीजिएगा, 101% आपको रिज़ल्ट मिलने वाला है। तो यहाँ पर देखिए हमने नींबू को कट कर लिया है और जिसके बीज हैं उसको हमने निकाल दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको लेना है एक इमाम दस्ता। इमाम दस्ता लेने के बाद आपको लेनी है यहाँ पर काली मिर्च। जब भी कोल्ड एंड कफ होता है तो काली मिर्च का बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है, इसकी तासीर थोड़ी-सी गर्म होती है और ये आपकी खाँसी, सर्दी, जुकाम को बहुत ही आसानी से दूर कर देती है। तो दोस्तों यहाँ पर 10 से 11 हमने काली मिर्च ले ली है। उसके बाद यहाँ पर आपको लेनी है दालचीनी। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही थोड़ी-सी लेनी है, इतना सा हमें लेना है और इसको भी हमें काली मिर्च के साथ इमाम दस्ते में ही डाल देना है। तो यहाँ पर देखिए हमने थोड़ी-सी दालचीनी भी डाल दी है और साथ ही आपको यहाँ पर लेनी है अजवाइन। तो यहाँ पर देखिए अजवाइन आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है, छोटा आधा चम्मच ही यहाँ पर आपको अजवाइन लेना है। तो बस अजवाइन को भी हम इस तरीके से इमाम दस्ते में डाल देंगे और इसका एक बारीक सा पाउडर बनाना है, एकदम से बारीक बना लीजिएगा क्योंकि अगर ये बच्चों को दे रहे हैं तो बिल्कुल बारीक बनाएँगे तो अच्छा है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है ना, बड़े लोग तो जो दरदरी चीज़ें होती हैं उसको कंज़्यूम कर लेते हैं, बट छोटे बच्चे थोड़ी-सी आनाकानी करते हैं, इसलिए एकदम से बारीक यहाँ पर आपको पाउडर बनाकर तैयार करना है। तो बस इस तरीके से हम इसको एकदम से बारीक पाउडरी फॉर्म में ले आएँगे। अगर ज़्यादा बारीक नहीं हो रहा है तो यहाँ पर आप इसको छान भी सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर छान लिया है। तो बस यहाँ पर आपको एक छलनी लेनी है, एक बाउल लेना है और इसको हमें छान लेना है। तो लगभग यहाँ पर 1 छोटा चम्मच हमें ये पाउडर मिल जाएगा, इतना सफिशिएंट है। तो यहाँ पर ये 2 बार के लिए आपका पाउडर हो जाएगा और एक बार में 2 लोग इसको कंज़्यूम कर सकते हैं। कैसे? वीडियो में बने रहें और किस तरीके से उसको प्रिपेयर करना है वो भी ध्यान से देखिएगा। पूरा प्रोसेस देखेंगे तो आपकी खाँसी जड़ से खत्म हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए हम इसको छान लेंगे। छानने के बाद आपको क्या करना है, जो दरदरा पार्ट है इसको साइड में रख देंगे। बड़े कोई लोग हैं तो उनको दे दीजिएगा, वो तो ऐसे ही खा लेंगे और नहीं तो आप इसको अपने खाने वगैरह में भी यूज़ कर सकते हैं, भी सब्ज़ी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए इतना हमें पाउडर मिल गया, अब ये 2 बार के लिए हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको लेना है थोड़ा-सा नमक। तो यहाँ पर आप काला नमक ले सकते हैं या सेंधा नमक ले सकते हैं, जो आपको ठीक लगे वो वाला लेना है और जितना यहाँ पर आपने ये पाउडर बनाया है उतना ही यहाँ पर आपको सॉल्ट लेना है। तो मैंने यहाँ पर काले नमक का यूज़ किया है, आप यहाँ पर सेंधा नमक भी ले सकते हैं, बट यहाँ पर आपको व्हाइट वाला नमक नहीं लेना है। इसको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको लेना है नींबू, मीन्स हाफ नींबू लेना है। तो हाफ नींबू का ही मैं बना रही हूँ क्योंकि और जो बचा हुआ है उसका शाम को बना लूँगी। इसको मैंने भी पिया, मैंने अपने बेटे को भी पिलाया, बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट लगता है, साथ ही खाँसी में बहुत ही आराम मिल जाता है। अगर आपके गले में खराश है तो वो भी दूर हो जाती है, अगर आपको कफ बन रहा है तो वो भी दूर हो जाता है। अब देखिए इस तरीके से जो पाउडर हमने बनाया उसको इस तरीके से नींबू के ऊपर डालना है और इस तरीके से टूथपिक ले लीजिएगा या फिर इस तरीके से छोटा वाला चम्मच होता है वो ले लीजिए काँटे वाला और इस तरीके से इसमें प्रेस करना है और जो भी आपने पाउडर इसके अंदर डाला है वो सारा अंदर तक जाना चाहिए। दोस्तों एक चीज़ का और ध्यान रखना है, जो नींबू आप ले रहे हैं
हैं, थोड़ा-सा जूसी नींबू लेना है, मीन्स जूस वाला नींबू लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने अच्छे से इसमें प्रेस कर कर इसको भर दिया है, थोड़ा-सा पाउडर हम और डाल देंगे और अच्छे से इस तरीके से इसको प्रेस कर कर इसके अंदर हमें भर देना है। तो यहाँ पर देखिए फ़ॉर्क की हेल्प से हम इसमें प्रेस कर कर अंदर तक इसको भर दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का एक झावा लेना है, पलटा लेना है या फिर जिस पर रोटी सेकते हैं वो भी ले लीजिएगा। ये वाला नहीं कर सकते तो एक सेकंड प्रोसेस भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो वो भी ज़रूर से देखिएगा। यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने इस झावे के अंदर इसको रख दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, गैस को ऑन करना है। गैस ऑन करने के बाद इसको इस तरीके से रख देना है, मीन्स हमें नींबू को यहाँ पर अच्छे से गर्म करना है और इस प्रोसेस को करने में सिर्फ 1 मिनट लगता है। 1 मिनट भी मैं ज़्यादा बोल रही हूँ, बहुत ही जल्दी से ये बनकर तैयार हो जाता है। तो बस इस तरीके से आपको ढक से इसको रखना है, क्योंकि जैसे ये गर्म होता है तो जिसमें जो नींबू का जूस होता है और जो पाउडर हमने इसके ऊपर डाला है वो ऊपर की तरफ आता है निकल कर। तो यहाँ पर देखिए ऊपर इस तरीके से झाग-झाग से बनने लगे, इतना यहाँ पर करना है। तो अभी जैसे-जैसे ये गर्म हो रहा है तो जो भी इसमें जूस है, नींबू जूस है, जो भी इसमें पाउडर है, वो सारा बाहर की तरफ आ रहा है। तो आप ये वाला प्रोसेस भी फ़ॉलो कर सकते हैं, बट इसमें क्या होता है ना, जो जूस आपका होता है वो फैल जाता है और गैस भी गंदा हो जाता है। तो सेकंड प्रोसेस भी आप फ़ॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक लेना है मिट्टी का दीपक। मिट्टी का दीपक लेना है और गैस के ऊपर रख देना है और नींबू जो आपने मसाला भरकर बनाया है, वो इस तरीके से इसके ऊपर रख देना है दीपक के ऊपर। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से नींबू को इस दीपक में रख दिया है। अभी अच्छे से गर्म होगा, अभी मैं दिखाऊँगी कि कितना आपको करना है, कि वहाँ पर आपको गैस को ऑफ करना है। तो बस यहाँ पर देखिए हमने अच्छे से इसको रख दिया है। अब जैसे ही इसमें ऊपर की तरफ झाग जैसे बनने लगेंगे, जो भी आपका जूस है वो ऊपर की तरफ आने लगेगा, इतना हमें इसको अच्छे से पकाना है। तो जब तक दोस्तों यहाँ पर नींबू कुक हो रहा है, तब तक आप मुझे एक कमेंट कर ज़रूर से बताइएगा आप मुझे किस शहर, किस सिटी, किस कंट्री से देख रहे हैं। मुझे जानकर बहुत ज़्यादा खुशी होती है। साथ ही अपना नाम भी ज़रूर से बताइएगा, जिससे कि मैं आपका थैंक्स कर पाऊँ। तो यहाँ पर देखिए बातों ही बातों में जो हमारा नींबू है अच्छे से बन चुका है। अब मैं यहाँ पर आपको थोड़ा-सा ज़ूम इन कर दिखाती हूँ, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आए। जब इस तरीके से इसमें बबल्स आने लगे, उस स्टेज पर आकर आपको गैस को ऑफ कर देना है। तो बस यहाँ पर हम कर देंगे गैस को ऑफ और जो दीपक है उसको हमें उठा लेना है। हाथ से मत उठाइएगा, गर्म बहुत है, तो किसी भी चिमटे या फिर किसी प्लकर का सहारा लेकर ही इसको उठाना है। तो यहाँ पर देखिए अब हमने एक और बाउल ले लिया। अब इसको लेना कैसे वो ज़रूर से देखिए और किन-किन बातों का ध्यान रखना है वो भी ध्यान से देखिएगा, मतलब सुनिएगा। तो यहाँ पर देखिए अब हमने एक बाउल ले लिया है, जो पाउडर एक्स्ट्रा था उसको साइड में रख दिया है, इसको हम नाइट में फिर से ले लेंगे। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको लेना है यहाँ पर थोड़ा-सा शहद। तो यहाँ पर मैं शहद ले रही हूँ, अगर आपके पास शहद नहीं है तो यहाँ पर आप गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। गुड़ भी बहुत ही फ़ायदेमंद है, तो गुड़ लेना है, थोड़ा-सा उसको मेल्ट कर लेना है या फिर डायरेक्ट इस तरीके से बारीक-बारीक उसको ग्रेट कर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो नींबू हमने गरम किया था उसको इस तरीके से स्क्वीज़ करना है। स्क्वीज़ करने के बाद शहद में इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और जब भी आप इसको ले रहे हैं तो खाना-पीना खाने के बाद आपको इसको लेना है। इसके बाद आपको लगभग आधा 1 घंटे तक पानी नहीं पीना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जब ये वाला आप लें, मतलब जो चम्मच में आप लें ये जूस, तो आपको 1 घंटे तक या आधे घंटे तक पानी ज़रा भी नहीं लेना है। इसको पीने के बाद आप रेस्ट कीजिएगा और आप देखेंगे इंस्टेंट आपको रिज़ल्ट मिलेगा। जो आपको खाँसी बहुत ज़्यादा हो रही थी, गले में खराश हो रही थी, उस सब में बहुत ही जल्दी से आपको आराम मिल जाएगा। होप करूँगी आपको ये वीडियो ज़रूर से पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा। साथ ही अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिएगा, जिससे कि जिस किसी को भी खाँसी से प्रॉब्लम होगी, वो इसको फ़ॉलो करके अपनी खाँसी से छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय, टेक केयर एंड राधे राधे।